हेलो गाइस, हाउ आर यू? आई एम शेफ अली। आप देखें, सबसे पहले कोरंडियर को चॉप करना है। अमेजिंग, वन एग, वाओ, एंड ओनियन का जुलियन कटिंग, देन ओह अमेजिंग, वाओ, फैंटास्टिक। ऐसा लुक हो और ऐसा बैकग्राउंड व्यू हो और यहाँ पे कुकिंग करना हो और अपने हाथ के बनाए हुए खुद खाएं, आए हाय, और इसका मज़ा ही अलग है। और देखें, इसके जो है कोफ्ते बनाएंगे, फिर इस पत्ते में जो है इसको रोल करेंगे। देखें, रोल करने के बाद देखें अभी आगे हम क्या करते हैं। वाह, फैंटास्टिक। अब इसको जो है जाम को हमने पतीले के अंदर डाल दिया और बाकी जो है देखें अब ऑनियन सब कुछ कोटिंग करके फिर इसके सॉसेस बनाएंगे। सॉसेस बना के ऊपर लगा देंगे और कुछ मिनट्स के लिए हम इसको ऊपर चढ़ा के रखते और ये बन गया रेडी। वाओ, अब लाए पेश किया जाए। वाओ,